Hello everyone, I am asif iqbal and you are watching meanings of names। आज के इस वीडियो में जानेंगे कि पप्पी का प्लूरल क्या होता है, पप्पी का प्लूरल फॉर्म क्या होता है। PUPPY पप्पी, पप्पी का प्लूरल फॉर्म होता है पप्पीज। PUPPIES पप्पीज। आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। धन्यवाद।